ये मिनी मिस्ट कूलर आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ। ये सिर्फ़ मिलेगा आपको अमेज़न सेलर पे और इसकी प्राइसिंग काफ़ी बढ़िया रहती है हमारे पास। ये आपको होलसेल और रिटेल दोनों में अवेलेबल हो जाएगा। स्क्रीन पे दिए गए नंबर से हमसे कॉन्टैक्ट करके आप अपना ऑर्डर घर बैठे-बैठे भी मँगा सकते हैं। इसलिए बिना देरी के स्क्रीन पे दिए गए नंबर से हमसे कॉन्टैक्ट करें और हमारे चैनल को लाइक और शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको नए-नए प्रोडक्ट की नॉलेज मिलती रहे और नए-नए प्रोडक्ट के बारे में आप जानकारी हासिल कर सको। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।